जिनके घर में भी तुलसी जी हैं, अगर तुलसी पर मंजरी आ जाए, समझ लीजिए ये बहुत ही ज्यादा शुभ होता है। माँ लक्ष्मी की कृपा आपके पर बरसने वाली जब होती है तब ये शुभ संकेत आपको देखने को मिलता है। लेकिन जैसे ही मंजरी आए आपको मंजरी को तोड़ लेना चाहिए। ये जो तुलसी दल होते हैं ये विष्णु जी को बहुत पसंद है। अगर आप मंजरी विष्णु जी पर अर्पित करते हो तो आपके ऊपर विष्णु जी का आशीर्वाद बनता है। अगर आप मंजरी को लाल कपड़े में बांध कर किसी मंदिर में कहीं पर भी छुपा देते हो अपने घर में, ये समझ लीजिए आपके घर के जितने भी सदस्य हैं उनकी शारीरिक और मानसिक हालत